हम लोग को खाना था मूली का तवा पराठा, लेकिन हम लोग को मिला मूली का तंदूरी पराठा। इट्स पैथेटिक एक्सपीरियंस गाइस। हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। आप सबका स्वागत है मेरे इस यूट्यूब चैनल पर। तो आज हम लोग जा रहे हैं मूली का पराठा खाने, वो भी ब्रेकफास्ट में। मेरा वीडियोस अगर आप लोग को पसंद आता है तो प्लीज़ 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 मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर से कर दीजिएगा। तो आज हम लोग बहुत एक्साइटेड थे क्योंकि आज बहुत दिन बाद हम लोग ब्रेकफास्ट करने के लिए निकले हैं नानक ढाबा में। आप लोग को तो पता ही है कि हम लोग नानक ढाबा में बहुत जाते हैं। तो ये हम लोग आ गए नानक ढाबा और हम लोग आज मन बना के ही आए थे कि हम लोग आज पियेंगे कॉफ़ी और मूली के पराठा, वो भी तवे में बना हुआ, और उसके साथ दही, बस और कुछ नहीं। तो बस हम लोग नानक ढाबा पहुंच गए। हम लोग कहाँ बैठेंगे वही सोच रहे, इधर उधर घूम घाम के फिर हम लोग टेंट के नीचे चले गए बैठने के लिए। तो ये आ गया हम लोग का मूली का पराठा, लेकिन गाइस ये तो देख के मन खराब हो गया। हम लोग तो बोले थे तवे में बना हुआ मूली का पराठा, लेकिन ये क्या दे दिया। अब क्या करें, आज हम लोग के जो जान पहचान के वेटर बंधु वो आज नहीं थे, तो मिसफायर हो गया। तो बस वही जो हम लोग को मिला वही हम लोग को खाना पड़ा। लेकिन एक मैंने फिर से ऑर्डर किया, वो भी स्पेशली जो तवे में बना हुआ। बस खा के हम लोग निकले।